بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد برادر محترم جناب مانا احمد ولی فیصل رحمانی صاحب زیدت معالیہم عزیز ازجان بھائی جناب حامد ولی فہد رحمانی صاحب حضرات علماء کرام اور آپ تمام حاضرین مجلس کہنے والے نے کہا تھا ایک عالم ایک مسیحا ایک انسان ایک فقیر ایک عالم ایک مسیحا ایک انسان ایک فقیر جانے کتنے اعزازات کے وہ لاؤ لشکر دے گیا وہ تو طائف کے مبلغ کا فدائی تھا اثر کھا کے پتھر زمانے کو بلے تر دے گیا حضرت امیر شریعت نور اللہ مرقدہ اللہ پاک کی جوار رحمت میں حاضر ہو گئے قابل رشک زندگی گزار کر علالت کے مرحلے سے گزر کر گناہوں سے پاک صاف ہو کر اس رب کریم کی بارگاہ میں گئے جو 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے دکھ بھری دنیا سے وہ سکھ بھری جنت کی طرف گئے ہیں اور اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کی بنائے اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی نعمتوں برکتوں اور اپنی بہترین خدمات کے اجر و وسیلے کے سائے میں ہوں گے اللہ پاک ہم سب کے اس گمان کو یقین میں تبدیل فرمائے آمین حضرت امیر شریعت رحمۃ اللہ علیہ اوصاف خصائص امتیازات اور کمالات کا مجموعہ تھے ان کی ایک خوبی ایسی ہے کہ جس پر گھنٹوں گفتگو کی جا سکتی ہے وہ بہترین انسان بہترین عالم بہترین مدبر زبردست قائد کامیاب منتظم مشفق و مربی شیخ ولی کامل اور پوری ملت اسلامیہ کو سمت سفر عطا کرنے والی عظیم المرتبہ شخصیت تھے اللہ تعالیٰ نے انہیں عالی نسب بھی بنایا تھا کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد میں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریت طیبہ میں سے تھے وہ عالی نسبت بھی تھے کہ ان کے والد ان کے دادا اور پھر ان کے آبا و اجداد سب تعلیم تربیت تزکیہ سلوک اور احسان کے میدان میں کارہائے نمایاں انجام دینے والے حضرات تھے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر ہمارے حضرت امیر شریعت رحمۃ اللہ علیہ تک کوئی ایک بیچ کی کڑی ایسی نہیں رہی جو ولایت سے خالی ہو اللہ تعالیٰ نے 27 پشتوں سے انہیں پیر بنایا تھا یہ ایسا وصف ہے جو شاید اس وقت ہندوستان میں کسی اور کو حاصل ہو اللہ نے انہیں وہ خانوادہ دیا جس خانوادے کا احسان اس پوری ملت پر ہے اور جس خانوادے نے تبلیغ تزکیہ تصوف و سلوک قیادت و سیادت ہر میدان میں اپنے امتیاز کا علم نصب کیا ہے حضرت امیر شریعت رحمۃ اللہ علیہ عظیم مناصب پر فائز تھے لیکن مناصب عہدے ان کی پہچان نہیں تھے وہ عہدوں اور منصبوں کو زینت بخشنے والے انسان تھے نہ جانے کتنے ذروں کو انہوں نے آفتاب بنایا اور نہ جانے کتنے انسانوں کو تراش کر انہوں نے ہیرے کی شکل دی وہ تو ایسے تھے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ الگ بات ہے کہ چپ چاپ کھڑے رہتے ہیں پھر بھی جو لوگ بڑے ہیں بڑے رہتے ہیں ایسے درویشوں سے ملتا ہے ہمارا شجرہ جن کی ٹھوکر میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں حضرت امیر شریعت رحمۃ اللہ علیہ نے کامیاب قابل رشک اور لائق فخر زندگی گزاری ایک ایک لمحہ انہوں نے وصول کیا مشقتوں اور تکلیفوں کو جھیلا کیسی کیسی سخت اور مشکل باتوں کا انہوں نے تحمل کیا ہے
शायद यहाँ बैठे हुए हजरात को उसका पूरा अंदाज़ा भी नहीं है। मैंने 18 साल हज़रत अमीर शरीयत रहमतुल्लाह अलैह को सफ़र व हज़र में देखा है और उनकी इंतहा दर्जे की क़ुर्बत मुझे अल्हम्दुलिल्लाह हासिल रही है। मेरा सीना हज़रत के राजों का अमीन है और मैं जानता हूँ कि मुख्तलिफ मरहलों में हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने किस दर्जा तकलीफ़ झेली है। मैं वो कर्ब नज़दीक से देख चुका हूँ। एक मौके पर मुझको तन्हाई में बुलाकर, बहुत सख्त हालात थे, मुझे तन्हाई में बुलाकर बहुत ही दर्द के साथ ये फरमाया था। आज भी उनके अल्फाज मेरे कानों में गूंज रहे, कहने लगे कि मौलाना ऐसे हालात हैं और मुझ पर ऐसी फिक्र है और ऐसा दबाव है कि मुझको लगता है कि दोबारा मुझे दिल का दौरा पड़ जाएगा और इसका तहम्मुल मुझको नहीं हो पा रहा है। किस कदर मशक्क़तों को सहकर उन्होंने मिल्लत को फ़ायदा पहुंचाया है, ये उनसे पूछिए जिन्होंने करीब से हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को देखा है। फूंक कर अपने आशियाने को बख्श दी रोशनी ज़माने को, उन्होंने अपनी जान, अपनी सलाहियत, अपना माल, अपनी इज्जत व आबरू सब इस मिल्लत पर फ़िदा की है। आज अगर पूरी मिल्लत ये एहसास कर रही है कि वो यतीम हो गई तो उसको हक है कि वो अपने आप को यतीम समझे, इसलिए कि मुशफिक व मुरब्बी बाप दुनिया से रुखसत हुआ है। इस मिल्लत इस्लामिया ने ऐसा जौहर खोया है कि मुद्दतों उनकी याद सताती रहेगी, आती ही रहेगी तेरे अनफाज की खुशबू, तेरी यादों का गुलशन महकता ही रहेगा। हज़रत रहमतुल्लाह अलैह कामों को जुनून की हद तक अंजाम देने की सलाहियत रखते थे। वो कहने वाले ने कहा है कि मुस्तनद रस्ते वही माने गए जिनसे होकर तेरे दीवाने गए, लौट आए जितने फरजाने गए, ताब मंजिल सिर्फ दीवाने गए, आह को नस्बत है कुछ उशाक से, आह निकली नहीं और पहचाने गए। अजीब व गरीब जुनून मिल्लत इस्लामिया की खिदमत का उनके दिल में था जो उन्हें दिन रात बेचैन रखता था। और यकीन मानिए, मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का ये वस्फ था कि दिन के उजाले में जो काम वो अंजाम देते थे, रात के आंसुओं के ज़रिए उसे क़ुव्वत पहुँचाया करते थे। रातों की तन्हाई में किस तरह वो रोते थे, उनसे पूछिए जिन्होंने उन्हें अल्लाह की बारगाह में हाथ फैलाकर रोते हुए देखा है। हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के शब व रोज़ मिल्लत के लिए गुजरे और अब वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो चुके। आज लोगों के जहन में ये सवाल है कि इमारत शरिया का मुस्तकबिल क्या होगा, खानकाह रहमानी का मुस्तकबिल क्या होगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, उसी तरह जैसे आफ्ताब नस्फ़ुन्नहार इंसान देखकर उसका यकीन करता है, नविश्ते दीवार को पढ़कर उसका यकीन करता है, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इमारत शरिया और खानकाह रहमानी दोनों का मुस्तकबिल इंशाअल्लाह रोशन और ताबनाक होगा। इंशाअल्लाह इसलिए कि हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने अपने खून जिगर से इन इदारों को सींचा है और इसलिए कि हमारे बड़ों और बुज़ुर्गों ने, हज़रत अमीर से भी पहले के बुज़ुर्गों ने इन पौधों को बड़े इखलास के साथ लगाया है और अपनी आह सहरगाही से इन इदारों को बनाया, चलाया और परवान चढ़ाया है। अल्लाह अपने लाडले बंदों के बनाए हुए इदारों को इंशाअल्लाह ज़ाय नहीं होने देगा। खानकाह रहमानी के सज्जादा नशीन हमारे बरादर मोहतरम मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी खूबियों का मजमुआ हैं। उनके अंदर सालहियत भी है, सलाहियत भी है, अज़्म मोहकम भी है, अमल पहम भी है, जुहद मुसलसल भी है। अज़्म मोहकम, अमल पहम, महब्बत फातह आलम जिहाद जिंदगानी में है, ये मर्दों की शमशीरें। अल्लाह ने इन्हें बड़े बाप का बड़ा बेटा बनाया है और गैर मामूली सलाहियतों से नवाजा है। इंशाअल्लाह ये सज्जादे को जीनत बख्शेंगे और अल्लाह इनके फैज़ को न सिर्फ इन रियासतों में बल्कि पूरे मुल्क में आम फरमाएगा। हमें उम्मीद है कि इमारत शरिया भी अपना अगला सफ़र बड़ी कामयाबी और इस्तेहकाम के साथ इंशाअल्लाह पूरा करेगी और इस सफ़र में हम सब खादिमाना शरीक रहेंगे। मैं अपनी तरफ से, अगरचे कि मैं खुद ताज़ियत का मुस्तहिक हूँ, लेकिन चूंकि ये इजलास ताज़ियत का है, मैं अपनी तरफ से हज़रत मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी को
जनाब हामिद वली फहद रहमानी साहब को और हज़रत वाला के तमाम खानवादे को, तमाम कारकुनान इमारत शरिया को, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और खानका रहमानी जामिया रहमानी के असातिज़ा अरकान को दिल की गहराइयों से ताज़ियत मसनूना पेश करता हूँ और ये कहता हूँ कि आप इस बात का यकीन रखिए कि इंशाअल्लाह हज़रत के बनाए और चलाए हुए इदारे चलते रहेंगे, इस्तेहकाम के साथ आगे बढ़ते रहेंगे। आप हमारी ताज़ियत मसनूना को कबूल कीजिए और हम इस बात का आपको इस वक्त यकीन दिलाना चाहते हैं, दोनों साहबजादगान को हम ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि ज़िंदगी की आखिरी सांस तक और जिस्म के लहू के आखिरी कतरे तक इंशाअल्लाह हम आपके साथ खड़े रहेंगे, आपके कामों में इंशाअल्लाह मुईन व मददगार होंगे और जहां ज़रूरत होगी इंशाअल्लाह हम अपनी बिसात के मुताबिक खिदमत अंजाम देंगे। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा के वालिद हज़रत अब्बास का इंतकाल हुआ था, वो बहुत गमगीन थे अपने वालिद के गुजर जाने से। चचाजाद भाई हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, लोग आ रहे थे ताज़ियत पेश करते थे मगर उनका दिल थमता नहीं था। देहात के रहने वाला एक शख्स आया, उसने दो शेर पढ़े और उनके दिल को ऐसी तसल्ली हुई कि दिल थम गया। कहने वाले ने कहा था और वही अशआर हम इन दोनों हजरात साहबजादगान की खिदमत में पेश करते हैं। कहने वाले ने कहा था इस पर सब्र الصابرين وإنما صبر الرعية بعد صبر الرأس कि आप सब्र कीजिए, सब्र करने वालों की तरह बड़े पहले सब्र करते हैं तो छोटों को सब्र आ जाता है। और अगला शेर कहता है खैरु मिन अल अब्बासी अजरु का बातहू वल्लाहु खैरु मिनका लिल अब्बासी कि अल्लाह ने आपके वालिद को तो अपनी जवार रहमत में बुला लिया लेकिन सब्र करने पर आपको जो अजर मिलेगा वह आपके वालिद से बढ़कर है और अल्लाह अब्बास के हक़ में आपसे बढ़कर रहमत करने वाला है। हम क्या दे सकते थे हज़रत अमीर रहमतुल्लाह अलैह को, लेकिन अल्लाह उनको वो देगा जिसका वहम गुमान भी हमारे जहन में मौजूद नहीं है। और इस वक्त वह ऐसी राहत में होंगे कि अल्लाह उनकी सारी कुल्फतों का इजाला फरमा देगा। इसलिए आप सब सब्र कीजिए, अल्लाह से अजर की उम्मीद रखिए और हम सब की खादिमाना शिरकत आपके साथ है इसका यकीन रखिए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। जज़ाकअल्लाह।